Hello friends, how are you? This is Sony from Sony's Corner. Welcome to my channel. Friends, सर्दियां आ गई है और घर घर में कोल्ड, कफ और फीवर की शिकायत लोगों को रहेगी। इन दिनों में मैं आपके साथ जो आज की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वो बहुत काम आएगी। आज हम गोल्डन वाटर बनाने वाले हैं। ये एक किस्म का काढ़ा है और जो कि सर्दी जुकाम के लिए रामबाण है। बहुत ही मैजिकल काढ़ा मैं आपको आज बताने वाली हूँ। इसको हमने घर पे बहुत यूज किया हुआ है और बहुत ही इफेक्टिव है और एकदम से मैजिकल है। काढ़ा या गोल्डन वाटर बनाने के लिए हमें जो सामान चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ। ये हमने 2 टेबलस्पून हल्दी पाउडर लिया है, टर्मरिक। धनिया पाउडर है 3 टेबलस्पून। ये लिक्वरेंस है, मुलट्ठी इसे बोलते हैं और ये आपको किराना स्टोर में मिल जाएगी। और इसको येस्टी मधु भी बोलते हैं और इसको आप आयुर्वेदिक की शॉप में जाओगे वहां पे भी अवेलेबल होगी और किराना स्टोर में भी आपको मिल जाएगी। ये हमने 2 पीस लिए हैं लिक्वरेंस के और ये काली मिर्च है और ये इसका हमें छोटा चम्मच लेना है, 1 टीस्पून काली मिर्च है। लौंग लिए हैं 10 से 11 और सिनेमन स्टिक है 1। 4 से 5 हमने तेज पत्ता लिया है। ये सबको हमें ग्राइंड कर देना है और उसके बाद हम इसका पानी बना चिकन है। ठीक, क्योंकि थोड़ी हार्ड होती है, इसको पीसने से पहले हमें कपड़े में रखकर इसको थोड़ा हल्का से इसको कूट लेना है और इसके बाद हम मिक्सी में इसको डालेंगे। मुलट्ठी के पीस हमने डाली, काली मिर्च डाली 1 टीस्पून, सिनेमम 1 स्टिक, 10 से 12 लौंग है, 3 टेबलस्पून धनिया पाउडर और ये हल्दी पाउडर है 2 टेबलस्पून। चार से 5 आपको बे लीव्स लेने हैं, 4 से 5। इसको भी आप इसके अंदर ही डाल दो। अभी हम इसको ग्राइंड कर लेंगे और इसको एट अ स्ट्रेच आपको ग्राइंड नहीं करना, धीरे धीरे आपको धीरे पल्स से इसको ग्राइंड करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा पाउडर बनकर रेडी है गोल्डन वाटर का। और अभी हम सीखेंगे कैसे इसका काढ़ा बनाएं। गैस को ऑन कर दिया है और ऊपर एक बर्तन रख के हम 1 कप पानी इसमें डालेंगे। 1 कप पानी डालने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून। बड़ा चम्मच है तो आपको 1 भरकर डालना है। अगर आपको छोटा चम्मच है, अगर टीस्पून ले रहे हैं तो 1.5 टीस्पून इसमें आप इसमें ऐड करोगे। मैंने मुलट्ठी ऐड की है लिक्वरेंस, तो उससे इसका स्वाद जो है वो थोड़ा सा स्वीट होगा, इसलिए इसमें कुछ भी डालने की जरूरत नहीं है। हमारा पानी जो है वो अभी उबलना शुरू हो गया है। अभी हम गैस को स्लो कर देंगे। गैस को स्लो करके इसको ढक के 5 मिनट तक पकने देंगे और इसको हमें ढकना बहुत जरूरी है क्योंकि जो भी असर है इन चीजों का वो अंदर ही रहे। 5 मिनट हो गए हैं हमारे काढ़े को पकते हुए।
ये देखिए, और इसको ऐसे ही ढके रहने देना है। और अभी हम गैस को बंद कर देंगे, और गैस को बंद करके हमें 2 से 3 मिनट इसको ऐसे ही ढके रहने देना है, और उसके बाद हम इसको स्ट्रेन करके ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स 3 मिनट हो गए हैं, अभी हम स्ट्रेन करेंगे पानी को। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा काढ़ा गोल्डन वाटर बनकर रेडी है। ये हमारा सर्दी, जुकाम, खांसी, हल्का फीवरिश हो या फिर कंजशन हो गई हो छाती में, उसके लिए तो ये रामबाण है। बहुत ही मैजिकल है हमारा ये गोल्डन वाटर। और जो सर्दियां आ रही हैं तो इस सीजन में तो ये बहुत ही काम की चीज है, तो इसलिए मैंने सोचा कि आपके साथ जरूर शेयर की जाए। तो मुझे उम्मीद है आप भी इसे जरूर घर पर ट्राई करोगे, क्योंकि ये घर पर जो भी चीजें हमने यूज की है वो इजीली अवेलेबल है, और आप इसे जरूर बनाइए और ट्राई कीजिए। आप इस पाउडर को इस तरीके से बनाकर शीशी में स्टोर करके रख सकते हैं, और जब भी आपको जरूरत हो इसको यूज कर। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज उन्हें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। थैंक्स अगेन। बाय बाय।